आज भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसूची आउ एक लघुचाप दक्षिण ओडिशा वर्षार संभावना। तेज क्यों जिला केते परिमाण वर्षा हो ताने संपूर्ण अपडेट जानिबा। ता आगुर जदि आपण आम चैनल को नुआ आछंती एबे जाई आम चैनल को सब्सक्राइब करि नंतु जा फल पाणीपाग लेटेस्ट अपडेट एही चैनल माध्यम रे पाई परिबे। तबे देरी न करी खबर पर नजर पकाइबा। आसंता 26 तारिख बेलू अंडमान सागर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार मध्य संभावना रही। 27 तारिख बेलू लघुचापटी अवपात परिणत होगा नहीं पूर्वानुमान करछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे 25 तारिख बेलू दक्षिण अंडमान और तार पार्श्ववर्ती अंचल में घूर्णिबलटी सृष्टि होबार संभावना रही। यही घूर्णिबल प्रभाव 26 तारिख बेलू अंडमान सागर में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार मध्य संभावना रही। परवर्ती समय अर्थात 27 तारिख बेलू लघुचापटी अवपात परिणत होगा नहीं पूर्वानुमान करछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। तेबे राज्य में यार प्रभाव किपरि रहिबो ता अवपात परिणत होगा पर स्पष्ट हो पारिबो बोली सूचना देछि पाणीपाग विभाग। सेपटे राज्य को प्रवेश करुवा प्रबल तरंगिया वायु प्रभाव में किछि स्थान रे मेघुआ पाग सह हल्का मध्यम धरणर वर्षा हो साइछि। एही वायु प्रभाव में आगामी 24 घंटा मध्य दक्षिण ओडिशा रे किछि जिले में हल्का मध्यम धरणर वर्षा होबार संभावना रही। 3 दिन मध्य एही पाग लागि रहिबो। आज मालकानगिरी रायगड़ा कोरापुट गंजाम गजपति एवं 5टी जिला हल्का मध्यम धरण वर्षा संभावना रही आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुपरी आसंता काली कोरापुट रायगड़ा मालकानगिरी और गजपति जिले में हल्का मध्यम धरण वर्षा होबार संभावना रही। आसंता 5 दिन पर्यंत यही पाग जारी रही पूर्वानुमान करछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। जलीय बाष्पर परिमाण अधिक थिबारु तापमात्रा ऊपर मुआ होइछि। उपकूल ओडिशार स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत तापमात्रा अधिक थिबा बेले आभ्यंतर और पहाड़िया अंचल में 4 डिग्री पर्यंत ऊपर अच्छी पारद। तबे या पाणीपाग लेटेस्ट अपडेट एथिपाई आपण माने अलर्ट रहंतु। आपण माने हम वीडियो को केउ अंचल देखुचंती हो आपण माने अंचल पाग किपरि रहिन्छ आपण माने हमको कमेंट माध्यम रे जणांतु। बस यह पाणीपाग लेटेस्ट अपडेट।